भाई प्रकृत में पिलाटी एमती कर उद्देश्य कौन से बस भर को आसला समस्त फूल झिंटा लगला जी भी पार्टी कला से साइलेंट कहवाई से बाध्य कला से समय से झीटी कहला कि एमती कहीं कर से समय से अंकल जनक कहले कि यार तुम कौन पागल हो तुम कहीं फूल गुड़ाक आम ऊपर फिंगुच से समय से कंडक्टर कहला कि तुम बाहर को चली जाओ किंतु से कंडक्टर टी कहला तुम सब चुप रुह से समय से फूल झिंटा लगला से महिलाटी कहला कि एमती भी आम घर को जावाई लेट है आग को सामान सामान कौन कर सहित भिडटी देखा निज गर्लफ्रेंड को भल पाउले वीडियो को लाइक कर निज माँ को भल पाउले चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में निज नाम लिखिक सेंड कर सांग मैंने शेष से पिलाटी कहला कि यार तुम जिते रास्त आसुल समस्ते देखीच ड्राइवर आ कंडक्टर बसिकी से काटी मद पिउले तापर भी तुम बस आसिक चढ़ीगल जदि से गाड़ी चलेबे ताहले तुम सहित कौन हम निजे भाविकी थोड़े कह समस्त भूल बुझी पारे से बस रु कहले कि आम जीवु ना बस रे।